بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كرنا موجودا خلقه في الأشياء ويبقى بعد فناء الأشياء تفرد بالأولية والقدم وصنع كل شيء ما دعا بالفناء والدم كما قال شأن كل شيء هالك إلا وجهه كل نفس ذائقة وقال كل من عليا فهم ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين بالقاسم محمد الله وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من اليوم إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله يحب المتقين عزيزان گرامی اپنے نفس کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں اور وعد و نصیحت کرتا ہوں. تقوی الہی بہترین داد راہ ہے اور بہترین سرمایہ نجات ہے اور سرمایہ حیات ہے. اللہ تقوی الہی کی بنا پر اعمال کو قبول کرے گا اور تقوی الہی کو اپنانا ضروری ہے. تقوی الہی یعنی اللہ کا خیال رکھنا. اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, ہم اللہ کی بارگاہ میں ہیں. جو کام بھی کریں اللہ کے لیے کریں, یہ سوچ کے کریں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. خدا سے اس معاملے میں ڈرنا کہ وہ مہربان ہے, کہیں وہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے. خدا ڈرنے والی چیز نہیں ہے, لیکن خدا سے اس معاملے میں ڈرنا چاہیے کہ وہ جو ہم پر مہربانی کر رہا ہے, جو رحمتیں دے رہا ہے, جو برکتیں دے رہا ہے, کہیں وہ ہماری نافرمانیوں کی وجہ سے, کوتاہیوں کی وجہ سے ناراض نہ ہو جائے. اور اگر خدا ناراض ہو گیا تو کوئی انسان بھی ہم سب کو سکون نہیں دے سکتا اور خوشحال نہیں رکھ سکتا. اور اگر خدا کی بارگاہ میں ہمیں خوشی مل رہی ہے تو ایسی کوئی دنیا نہیں ہے, کوئی انسان نہیں ہے جو ہمیں پریشان کر سکے. تو تقوی الہی یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ ہمارے لیے اہم ہے, اللہ کی رضا ہمارے لیے اہم ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے لیے اہم ہے. جو کچھ بھی کریں وہ خدا کے لیے کریں, اور جو کچھ بھی ڈریں وہ خدا سے ڈریں کہ کہیں وہ ہم پر غضبناک نہ ہو جائے, کہیں ہم پر اپنی رحمتوں کو روک نہ لے. یہی تقوی الہی ہے. اور جو لوگ تقوی الہی کو اختیار کرتے ہیں وہ ہر اپنے کام میں یہ دیکھتے ہیں کہ ہم یہ کام خدا کے لیے کر رہے ہیں. اب چاہے اس کام میں مختصر لوگ شریک ہو رہے ہوں یا زیادہ لوگ شریک ہو رہے ہیں, پروگرام میں زیادہ لوگ شامل ہو جائیں یہ ضمانت نہیں ہے کہ بہت اچھا پروگرام ہو گیا, اور پروگرام میں کم لوگ آ جائیں تو یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ پروگرام ناکام ہو گیا. اس لیے کہ اگر تقوی الہی ہے تو کم لوگوں میں بھی پروگرام اچھا ہو سکتا ہے, اس لیے کہ جتنے ہیں سب اللہ والے ہیں اور تقوی پرہیزگاری پر چلنے والے ہیں, اور جو کام بھی ہوا ہے وہ تقوی الہی کی بنا پر ہوا ہے. تو تقوی الہی کے بنا پر ہونے والا کام چاہے مختصر ہی کیوں نہ ہو وہ
काम अल्लाह की बारगाह में कबूल होता है। असल हदफ और मकसद ये होना चाहिए कि हमारा काम अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए। हम जो काम कर रहे हैं वो खुदा की रज़ा के लिए कर रहे हैं, खुदा से मांग रहे हैं और खुदा के लिए कर रहे हैं। अशरे मुहर्रम गुज़रा है, आज 13 मुहर्रम है। हम और आप 10 दिनों में मजलिस व मातम के अहतमाम करने के बाद आराम मिल चुका है, लेकिन अहले हरम का काफिला आराम में नहीं है। हमें इसका ख्याल रखना चाहिए कि करबला के मैदान में, बल्कि ये कहा जाए कि इमाम हुसैन का काफिला जो मदीने से चला था तो मुसलसल सफ़र में है, और ये सफ़र हम जैसों का सफ़र नहीं था। वो जंगलात, वो ऊँट, वो खजावों का सफ़र बड़ा दुश्वार तरीन सफ़र था। मदीने से जो निकले अहले हरम और करबला पहुँचे, तो ये करबला पहुँचने के बाद भी सफ़र में ही हैं, और 10 मुहर्रम को जो शहादतें वाक़ हुई हैं, इन शहादतों के बाद अहले हरम के इम्तिहान और ज़्यादा सख्त हो गए। अहले हरम इम्तिहान में शरीक थे, जहाँ मौला हुसैन को इम्तिहान से गुज़रना पड़ा, वहीं अहले हरम ने भी इम्तिहान दिया है। लाश अकबर पर का गम अगर मौला हुसैन को है, तो जनाब अली अकबर का गम जो है अहले हरम को भी है। अगर जनाब कासिम के पामाल शुदा लाश के टुकड़े मौला हुसैन ने उठाए हैं, तो ये गम अहले हरम ने भी मनाया है। लेकिन आशूर के बाद 11 मुहर्रम, बल्कि शाम गरीबा जो आई है, उसमें इम्तिहान बढ़ते ही चले गए, और मुसलसल सख्त से सख्त इम्तिहान अहले हरम दे रहे हैं। 13 मुहर्रम को काफिला अहले हरम का कूफे में है। कूफे का मंजर बड़ा अजीब है। 11 मुहर्रम को असीर बनाकर जो है शाम के वक्त फौज यजीद ने करबला के मैदान से गुजारा है, और 12 मुहर्रम की सुबह को अहले हरम कूफे में आ गए, लेकिन अभी इन्हें कूफे में दाखिल नहीं किया जा रहा है, बल्कि कूफे की गलियों में 10,000 फौज बिठाई गई है। 10,000 फौज कूफे की गलियों में, और ये ताकीद की गई है कि आज अगर कोई अपने घर से बाहर निकले तो हाथ में तीर और तलवार नहीं उठा सकता। आज किसी के हाथ में तलवार, नैजा, खंजर, भाले नहीं होना चाहिए। क्यों? हुकूमत परेशान है, हाकिम कूफा परेशान है, इसलिए कि अब ये अहले हरम का लुटा हुआ काफिला आ रहा है। लोगों को हकीकतें पता चलेंगी तो लोग कहीं इनखिलाब न ले आए। चुनांचे पहली बंदिश ये लगाई गई कि पहरे बिठा दिए गए कूफे की गलियों में 10,000 फौज, और जो अहले बैत के चाहने वाले थे उनको घरों में रखा गया, आज निकलने की इजाज़त नहीं है, और जो निकले वो खाली हाथ निकले। और अफवाह ये है कि बागी ने बगावत की थी, उसका सर कलम किया गया, और तमाशाइयों का मजमा
लगा है बाजार कूफा में, और ऐसे मौके पे अहले हरम का काफिला कूफे में वारिद किया जा रहा है, दाखिल किया जा रहा है। कितना सख्त इम्तिहान था मौला सज्जाद के लिए भी और जनाब ज़ैनब के लिए भी, इसलिए कि जब मौला अली अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी, आपने इसी कूफे में हुकूमत की है और यही दारुल खिलाफत बनाया था, यहीं से हुकूमत की थी। जब मौला अपने ज़माने में अपनी बेटियों को कूफा ला रहे थे तो पर्दे का इतना अहतमाम मौला ने किया था कि कूफे से बाहर शाम को रोक दिया गया कि अभी दिन का उजाला है, मेरी बेटियां दिन के उजाले में कूफे में ना आएं, ना महरमों की निगाह पड़ेगी। जबकि सारी बीवियां पर्दे में थीं और वो नाखे भी पर्दे में थी, लेकिन मौला अपनी बेटियों के पर्दे कितने अहतमाम फरमा रहे हैं कि दिन के उजाले में शहर में दाखिल नहीं किया है, बाहर ही कूफे के बॉर्डर पर इंतज़ार हुआ कि रात आ जाए, सब लोग अपने घरों में चले जाए, रात की तारीकी में मेरी बेटियां कूफे में आएंगी। ये एहतराम है, ये ख़ानदान अहले बैत के पर्दे का एहतमाम है। लेकिन जब करबला के वाक़यात के बाद 12 मुहर्रम को कूफे में काफिला आया है तो तमाशाइयों का मजमा लगाया गया है, और उसी मजमे के दरमियान से जनाब ज़ैनब उम्मे कुलसूम और अहले हरम को गुजारा जा रहा है। और ये अफवाह फैलाई गई कि ये बागी हैं, इन्होंने बगावत की है। ऐसे मौके पे सैयद सज्जाद ने, जिनको हथकड़ियाँ बेड़ियाँ तौक और कमर में लंगर आहन बनाया जा चुका था, उन्होंने बाजार कूफा में लोगों को बताया कि हम बागी नहीं हैं और ना हमारा बाबा बागी था, बल्कि हम उस ख़ानदान से हैं जो नबी का ख़ानदान है, हम आले नबी हैं, आले रसूल हैं, हमारे जद का नाम अजानों में लिया जा रहा है, हमारे जद जो हैं रसूल अल्लाह हैं, उन्हीं के नवासे का नाम हुसैन है जिसे शहीद किया गया है। और जब इन लोगों को हकीकतें पता चली और तमाशाई जो बने हुए थे वो रोने लगे, फरियाद करने लगे, तो ऐसे मौके पे जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, तुम लोग रो रहे हो, तुम्हारे ही मर्दों ने करबला के मैदान में हमारे ख़ानदान को शहीद किया है, तुम्हारा रोना बेकार है। करबला से पहले भी करबला को बदलने की कोशिश की गई, और करबला के बाद तो दुश्मना ने अहले बैत ने ज़्यादा बदलने की कोशिश की है। चुनांचे उसी में ये बात कही जाती है कि कूफे वाले शिया थे और शियों ने ही इमाम हुसैन को मारा है, ये हर एक सुनता रहता है। उसी में ये कहा जाता है कि जनाब ज़ैनब ने तो मना किया है कि रोया ना जाए, लेकिन अगर इसकी हकीकत देखी जाए तो हकीकत ये है, करबला के बाद जहाँ अहले बैत के चाहने वालों की ज़िम्मेदारियाँ बड़ी हैं कि वो हकीकतें करबला को बयान करें, वो हकीकत आशूर को बयान करें, इसलिए कि दुश्मनान ने अहले बैत जो है अपने गुनाहों पर, अपने जुर्म पर पर्दा डालने की कोशिश करते रहते हैं। जब काफिला लाया गया है तो कहा गया बागी ने बगावत की थी, उनके अहले हरम को असीर करके लाया जा रहा, ये पर्दे डाले गए कत्ले इमाम हुसैन पे। ये पर्दे डाले जाते हैं कि शियों ने ही कत्ल किया है, कूफी शिया थे। ये पर्दे ही डाले जाते हैं कि जनाब ज़ैनब ने तो मना किया था, कूफे वालों को भी रो रहे थे तो मना किया,
तुम्हारा रोना बेकार है, तुम ही लोगों ने कत्ल किया, शहीद किया है, जबकि ऐसा नहीं है। कूफा वो जगह है जहाँ पर मौला ने हुकूमत की है और मौला के चाहने वाले थे, इसी का बहाना, इसी की दुश्मनी वो लोग निकालते हैं, जबकि मौला के बाद कूफे में माविया की फौजें रहती थी। करबला से पहले माविया ने भी बहुत इंतज़ाम किया है अपने बेटे यजीद की हुकूमत के लिए, उसने पूरी छावनी बनाई है कूफे में, तो क्या माविया की पूरी फौज शिया थी? लेकिन नहीं, ये नहीं बयान किया जाता। और इसी माविया की फौज की वजह से, माविया का जो नुमाइंदा था, जो इब्ने ज़ियाद का बाप था, उसने शियों को कूफे में मारा है, कत्ल किया है करबला से पहले, इसी फौज का सहारा लिया गया। और इब्ने ज़ियाद को जब गवर्नर बना कर भेजा है कि यहाँ से चाहने वालों ने ख़त लिखे, उसमें बहुत से लोगों ने ख़त लिखे थे, चाहने वालों ने भी लिखा था, तो वही फौज इस्तेमाल की गई जो माविया ने पहले से वहाँ बिठा रखी थी, और इब्ने ज़ियाद ने उसी फौज का इस्तेमाल किया कि जो चाहने वाला था अहले बैत का, उन्हें जिंदानों में डाला है, उन्हें लूटा है, उन्हें डराया है, उन्हें धमकाया है, उनके घर बार को लूटा है। तो ये नहीं बयान किया जाता कि कूफे में किसकी फौज थी, कूफे में किसका हाकिम था, ये नहीं कहते। बस मौला ने हुकूमत की थी तो सब मौला ही के, जो मौला के थे उन्हें तो कैद खानों में रखा गया, उन्हें तो लूटा गया, उन्हें सताया गया है, लेकिन ये नहीं बयान करते। मौला हुसैन का साथ जिन लोगों ने दिया है करबला के शहदा में, अक्सरियत 95% कूफा वाले थे जो मौला हुसैन का साथ दे रहे थे, लेकिन इस हकीकत को दुश्मनान अहले बैत नहीं बयान करते। जनाब ज़ैनब ने 12 मुहर्रम को करबला से रवानगी के बाद, 11 मुहर्रम को जो काफिला रवाना हुआ था, 12 मुहर्रम को जो कूफे में पहुंची है, तो जब तमाशाई तमाशा देख रहे थे, शियाने अली शियाने अहले बैत तो घरों में कैद किए गए हैं, इनके दरवाज़ों पे तो फौजें बिठा दी गई हैं कि ये निकलने ना पाए, जब तमाशाइयों ने रोना शुरू किया, उन्हें पता चला कि हकीकत यह है कि फर्जंद रसूल को शहीद किया गया है, मौला हुसैन को शहीद किया गया है, तो ये रोने लगे कि हमसे बताया कुछ गया है और हकीकत कुछ और है। जब ये लोग रोए हैं तो जनाब ज़ैनब ने फरमाया था कि तुम लोग रो रहे हो, तुम्हारे ही मर्दों ने तो करबला में हमारे वारिसों को शहीद किया है, तुम्हारा रोना बेकार है। और जनाब ज़ैनब ने इन लोगों को मना किया और ये आज भी नहीं रो पा रहे हैं। हकीकत देखिए कि आज भी करबला के नाम पे जो रोता है वो रसूल और अली से वाबस्ता लोग रोते हैं, और जो दूसरे हैं, जो जनाब ज़हरा को उस तरीके से नहीं मानते, जो मौला अली को उस तरीके से नहीं मानते, जो मौला हसन को उस तरीके से नहीं मानते, वो आज भी गमे हुसैन में नहीं रो पाती, उनकी आंखों से आंसू नहीं निकल पाते, लेकिन ये हकीकत नहीं बताई। तो रोना उन लोगों का वो बेकार है जो तमाशाई बन के आए थे, जिनके दिलों में मोहब्बत नहीं थी, जिन्होंने हुसैन का साथ नहीं दिया। हम तमाशाइयों में तब भी नहीं थे, हम आज भी तमाशाइयों में नहीं हैं। कल भी हम हुसैन के वफादार थे, आज भी हम हुसैन के वफादार हैं। कल जो लोग थे उन्होंने साथ दिया है, साथ देने में कुर्बानियां हैं, घर बार छोड़ा है, अहल वयाल छोड़ा है, जायदाद छोड़ी है, घर जलाए गए हैं, जिंदानों में रखे गए, लेकिन मौला हुसैन का साथ कल भी दिया है और आज भी हर जगह फर्श अदा बिछा कर, अदादारी का अहतमाम करके, जाकिर को बुला कर मजलिस व मातम का अहतमाम करके, आज भी हम गम हुसैन में रोते हैं। ये हमारा रोना, ये वो रोना नहीं है जिस पर जनाब ज़ैनब ने मना किया, बल्कि जनाब ज़ैनब ने तो
हत्ता उनकी माँ ने भी हमारे लिए दुआएं दी हैं। जनाब सैयदा की दुआ है अज़ादार, रसूल अल्लाह ने दुआएं दी हैं, मौला ने दुआएं दी हैं। तो बहुत से ऐसी हरकतें की जा रही हैं जो हकीकत से दूर रखने की कोशिश की जा रही है। तो करबला के बाद से मुहिब्बान अहले बैत की और अज़ादारों की ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है कि मजलिस का अहतमाम करके, अज़ादारी का अहतमाम करके, फ़र्श अज़ा बिछा कर, गम के अंदाज में जहाँ भी अज़ादारी हो। आज कोई इमाम हुसैन को देख नहीं पा रहा है, आज जो भी ज़माना देख रहा है वो हम लोगों को देख रहा है। लिहाजा हम सब की ये ज़िम्मेदारी है कि जब अदा का अहतमाम करें तो सियाह लिबास पहने और अपने चेहरे पे गम तारी करें, ताकि ज़माना देख ले कि नाम हुसैन पे रोने वाले, गम मनाने वाले, मातम करने वाले किस तरीके से रहते हैं, और शहादत हुसैन पे खुशी मनाने वाले किस तरीके से रहते हैं। आज कोई खुल के नहीं कह पाएगा कि हमारे ख़ानदान वालों ने कत्ल किया, लेकिन वो पर्दे डालेंगे और बहाने तलाश करेंगे कि ये करना चाहिए, ये करना चाहिए। अज़ीज़ाने गिरामी, ज़िम्मेदारी ज़्यादा है, और अहले बैत के चाहने वालों ने हमेशा ये कोशिश की है कि हम भी दरे अहले बैत पर रहें और हमारी औलाद भी दरे अहले बैत पर रहे। मौला अली का चाहने वाला एक सहाबी है जो बहुत मोहब्बत करता है, जिसको ज़ालिमों ने क़ैद में रखा है और उसके बाद उसको शहीद भी किया, उसका नाम हुजर बिन अदी है, जो सहाबी है जिसका मदार शाम में है। मौला का चाहने वाला था, उसको कैद खाने में रखा गया। उसके बाद जब उसको बुलाया गया तो कहा तुम्हारे दिल में मौला अली की मोहब्बत है? कहाँ है। सज़ा पाने के बाद, तकलीफ़ें बर्दाश्त करने के बाद, मुसीबतें बर्दाश्त करने के बाद भी वो यही कह रहा है कि हाँ, हमारे दिलों में अली की मोहब्बत है। यानी कदम डगमगाए नहीं, नीयत डगमगाए नहीं, अमल डगमगाए नहीं, अकीदा डगमगाए नहीं। मजबूती चाहिए। और जब माविया ने कहा अभी भी तुम अली से मोहब्बत करो, तो अभी भी करता, उनके हाथ पैर के नाखून उखाड़ लिए गए हैं। कितनी सख्त सजा है कि बदन से नाखून का उखाड़ लेना, काटना नहीं, उखाड़ लेना। उन्होंने बर्दाश्त किया। और जब बात शहादत पे आई कि अब इन्हें कत्ल कर दो, तो उन्होंने पहले ये कहा कि हमें कत्ल करने से पहले हमारे बेटे को कत्ल कर दो। तो ज़ालिम हैरान हो गया कि तुम कैसे बाप हो जो अपने सामने बेटे को ज़बह करा रहे हो, कत्ल करा रहे हो। तो हुजर इब्न अदी ने यही कहा था कि मैं यह चाहता हूँ कि मेरा बेटा मेरे सामने नाम मौला पे कुर्बान हो जाए, ताकि मैं इसके बाद जब दुनिया से जाऊँ तो मैं मुतमईन जाऊँ कि मेरा बेटा अली के रास्ते पे गया है, अली की मोहब्बत पे गया है, साबित कदम गया है। ऐसा ना हो कि मेरी शहादत के बाद मेरे बेटे के दिल में खौफ आ जाए और वो इनकार कर दे कि नहीं, हम अली की मोहब्बत से बेदारी कर रहे हैं और तुम हमारी जान बख्श दो। तो हुजर इब्न अदी ने कहा नहीं, मेरे सामने मेरे बेटे को मैं देखना चाहता हूँ कि मेरा बेटा अली के राह पे साबित कदम रह सकता है या नहीं रह सकता। और अपने सामने देखा कि हमारा बेटा अली के रास्ते पर साबित कदम है। अगर तलवार से हमला करना है तो कर डालो, लेकिन मोहब्बत अली कोई नहीं छीन सकता। ये किरदार अहले बैत के चाहने वाले का, करबला का गम मनाया है। जनाब हुर का किरदार हमारे सामने है कि हुर जब आया है तो बेटे भी आए हैं, भाई भी आए हैं, गुलाम भी आए हैं। हुर ने ये नहीं कहा कि पहले हमें जाने दीजिए,
और ने कहा मौला पहले मेरे बेटे को इजाज़त दीजिए कि मैं जाए, क्यों? यही वो सिबात कदमी है, यही दर अहले बैत से वाबस्तगी है कि दर अहले बैत न छूटने पाए। मैं दुनिया से जाऊँ तो मुतमईन रहूँ कि मेरा बेटा दर अहले बैत पर साबित कदम था। यही किरदार, यही सीरत हमें भी लेने की ज़रूरत है कि हम भी अदादार रहें और अपनी औलाद को भी अदादार बनाएं, उनके दिलों में मोहब्बत अहले बैत डालें। जो कुछ हम लोगों ने मजलिसें की हैं, जो कुछ भी सुना है, उसको अपनी ज़िंदगी में नाफिस की। मजलिस आप सुनते हैं, मजलिस आप करते हैं, कभी बच्चों के दरमियान बैठकर बच्चों से पूछो क्या मजलिस में सुना है, कोई स्टोरी तो सुनाओ, कोई वाकया तो सुनाओ, इससे उन्हें हौसला मिलेगा, जज्बा मिलेगा और आप भी मुतमईन रहेंगे कि हाँ, जो मजलिस करके हम लोग आए हैं वो हमारे बच्चों के दिलो दिमाग में उतर चुकी है। ये कामयाबी है, ये अहले बैत की दुआएं मिलेंगी। आप अपने बच्चों को सुनाएं, समझाएं, जो मजलिस करके आ रहे हैं, जो पढ़ा गया है वो वाकया ऐसा है, उसमें ये पॉइंट्स निकलते हैं, बताएं अपने बच्चों के दरमियान बैठकर तज़किरे इमाम हुसैन करें, पंजतन का ज़िक्र करें, इससे घरों में भी बरकत होगी, रूहानी बरकत भी होगी और हमारे बच्चों की नशोनुमा जो भी है वो बेहतरीन होगी। और यही हकीकी अदादारी होगी कि हम अपने बच्चों को अहले बैत के राह पे साबित कदम रख सकते हैं और उन्हें हक बता सकते हैं, वरना आज के वो ज़माने हैं कि हर चीज़ जो है यूट्यूब पे और फेसबुक पे हर जगह अवेलेबल है, उसे समझाने की ज़रूरत है और हमें करने की भी ज़रूरत है। अगर कोई एतराज़ आ रहा है तो बेहतरीन तरीके से उस एतराज़ का जवाब दिया जाए। जैसे अभी हमने कहा कि ये अफवाह उड़ाई जाती है कूफी शिया थे, तो अगर कूफी शिया थे तो उसके बाद शियों को सताया किसने है, ये भी बयान किया जाए। जिनकी हुकूमत थी वो कौन थे, वो इब्न ज़ियाद गवर्नर यजीद का गवर्नर था, यजीद कौन था, माविया का बेटा था, माविया कौन था, अबू सुफियान का बेटा था। यहाँ तक उन्हें पहुँचाओ तब पूछो कौन शिया था, तब पूछो कि जिस हुसैन को हम रो रहे हैं वो किसका बेटा था, वो अली का बेटा है, वो फातिमा का बेटा है, ये फातिमा कौन है, नबी की बेटी है। जिस हुसैन को हम रो रहे हैं वो नबी का नवासा है, जिस यजीद ने इमाम हुसैन को शहीद करवाया है वो किसका पोता है, वो किसका बेटा है, ये पूछो। ना ये कि गिलाफ चढ़ा दिया जाए या हकीकत को छिपा दिया जाए कि शिया ने मारा है या कूफी शिया थे और जनाब ज़ैनब ने तो मना किया। किसको मना किया है? मना तो किया है किसको? उन लोगों को जो तमाशाई बन के आए थे, वो लोग जिनके ख़ानदान वालों ने अहले बैत का साथ नहीं दिया था और रो रहे थे। वरना शिया ने अहले बैत तो घरों में क़ैद कर दिए गए थे, दरवाजे पर फौज लगा दी गई थी ताकि ये निकलने ना पाए। तो तारीख पूरी बतलाओ, हकीकत पूरी बतलाओ। खुदा हम सब को तौफीक दे कि हम सब बेहतरीन तरीके से अदादारी इमाम हुसैन बता कर सकें और बेहतरीन तरीके से दुनिया वालों को अदादारी का पैगाम भी पहुंचा सकें। खुदा हमारे आने को कबूल फरमाए, हमारे ज़िक्र को कबूल फरमाए, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नाकल्कौसर फसल लरब्बिका वन्हर इन्ना शानिका हुवल अबतर। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمدللہ الذی لا الہ الا هو الحلیم الکریم غافر الذنب قابل التوبہ وهو الغفور الرحیم والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد وعلی آل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین عزیزان گرامی، عزاداری کے ایام ہیں جہاں حقیقت عاشور بیان کی جا رہی ہے، وہیں لوگوں کو حقیقت عاشور سے دور بھی کیا جا رہا ہے۔ کل کے یزیدیوں نے بھی ظلم اٹھائے تھے، آج کے یزیدی بھی ظلم اٹھا رہے ہیں، اور اس کی زندہ مثال دنیا بھر میں عزاداری پہ ہونے والے حملے، افغانستان میں محرم کے جلوس پہ حملے ہوئے، نائجیریا میں محرم کے پروگرام میں حملے ہوئے جس میں آغا زکی کے بھتیجا جو ہے وہ شہید ہوا، ہمارے ہندوستان میں کئی جگہوں پر تعزیہ کے ساتھ بے حرمتی کی گئی، اور اگرچہ اس میں عزادار نہیں تھے لیکن پھر بھی جو کچھ امام حسین کے نام پہ ہو اس کو عزت و احترام سے دیکھنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ بے حرمتی کی جائے، ورنہ یہ مشکلات آتی رہتی ہیں۔ یہ راستے پہ ہمیں ثابت قدم رہنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ یہ حملے بتلا رہے ہیں کہ یہ روکنا چاہتے ہیں ہم، جبکہ ذکر حسین کو ہر جگہ پہنچنا ہے اور ہر پیمانے پہ پہنچنا ہے، اس کے لیے ہم لوگوں کو مل جل کر ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کربلا پیغام ہی یہ دیتا ہے کہ مل جل کر کام کرو۔ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ جہاں ان کے گھر والے تھے جو بنی ہاشم کہلاتے ہیں، جو 18 بنی ہاشم تھے، انہیں میں امام کے چاہنے والے محبان اہل بیت بھی تھے، جن میں اکثریت 90 یا 95% لوگ کوفے کے چاہنے والے تھے جو حسین کا ساتھ دے رہے تھے۔ کربلا یہی پیغام دیتی ہے کہ مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے، اور کربلا اگر دلوں میں ہے، حسین کے غم اگر ہمارے دلوں میں ہے، مولا حسین کی قربانی اگر ہمارے دلوں میں ہے، تو ہم ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہمیں رہنا چاہیے، چاہے کوئی ہمیں عزت دے یا نہ دے، نام حسین پہ ہمیں ہر جگہ مل جل کر کام کرنے کی ضرورت ہے، یہی عزاداری ہوگی۔ عزاداری کے لیے بزرگوں نے بڑی محنتیں کی ہیں، ان کی محنتوں کو ضائع نہ ہونے دیں، امام حسین کی قربانی کو ضائع نہ ہونے دیں، اس کے لیے ہمیں اپنی قربانی دینا ہوگی۔ ہماری قربانی یہ ہے کہ جہاں بھی مجلسیں ہوں، جہاں بھی ماتم ہو، جہاں عزاداری ہو، پہنچنے کی کوشش کریں، پہلے پہنچیں، یہ نہ دیکھیں کہ بہت بزی لائف ہے، ٹائم نہیں مل پا رہا، نہیں، تھوڑا ٹائم نکالیں۔ یہ ماتم، یہ مجلس روز روز نہیں آتی، یہ موقع روز روز نہیں آتے، یہ وہ ایام ہے جس میں ہمیں انرجی لینی ہوتی ہے، پاور لینا ہوتا، پھر اسی 2 مہینہ 8 دن جو ملتا ہے اسی کو ہمیں اسی راہ پہ پورے سال چلنا ہوتا ہے۔ یہ موقع اہم ہیں، اس موقع کی قدر کیجئے، اور اس موقع کو زیادہ سے زیادہ جو ہے آپ اس موقع کو آگے بڑھائیں، مل جل کر کام کریں، ایک دوسرے کا خیال کریں۔ یہ خیال اس نام پہ بھی ہو کہ جتنے آنے والے ہیں سب مولا کے چاہنے والے ہیں، اگر یہ احترام آ گیا کہ یہ سب مولا کے چاہنے والے ہیں، تو نہ ہم بڑے ہو جائیں گے، نہ کوئی چھوٹا ہو جائے گا، اور نہ کوئی بڑا ہو جائے گا، اور نہ ہم چھوٹے ہو پائیں گے۔ کربلا کے جانساروں میں جہاں علی اصغر ہیں، وہیں اون و محمد ہیں، وہیں قاسم ہیں، وہیں اکبر ہیں، وہیں مولا عباس ہیں، وہیں حبیب ابن مظاہر ہیں، وہیں مولا حسین ہیں۔ ہر ایج ہے، ہر صنف ہے، ہر کردار ہے، تو یہ عزاداری مل جل کر کریں، اور مل جل کر کرنے میں آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔
ज़्यादा किसी को मेहनत नहीं करनी पड़ती। बस अज़ीज़ाने गिरामी, करबला का गम हमारे दिलों में खुदा सलामत रखे, इस करबला के गम को भी समझें और लोगों तक पहुँचाएँ, यही हकीकी अदादारी होगी। और जो पर्दे गैब में इमाम है वो भी सबसे बड़ा अदादार है, वो भी रो रहा है, करबला का गम उसे रुला रहा है, हम उसे मज़ीद न रुलाएं। जहाँ जहाँ अदादारी हो, इज़्ज़त से, एहतराम से, शौक से, जोश से मिलजुल कर काम करें, ताकि इमाम पर्दे गैब में रहने वाला हमें दुआएं दे कि हाँ, हमारे चाहने वाले हमारे जद के अदादार हैं। अगर हम में इख्तलाफ़ हो गया, हम शिरकत नहीं करेंगे, जाहिर सी बात है कितने मोमिनीन हैं, अगर ये कम हो जाएंगे तो फिर कैसे अदादारी होगी। इसका ख्याल रखें इंशाल्लाह, और खुदा इसका आप सबको बेहतरीन अजर देगा, इसलिए कि जब परवरदिगार देता है उसमें बरकत आ जाती है, सुकून आ जाता है, और अगर उसने छीन लिया तो फिर तड़पते रहो, कमाई करते रहो, बरकत नहीं आएगी, सुकून नहीं आएगा। आइए सब मिलकर चारदा मासूमीन अलैहिस्सलाम पे दुरूद सलाम पढ़ते हैं, जो आज की बेहतरीन इबादत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाहा वमलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा। اللهم صل على سيد المرسلين شفيع المذنبين نبينا محمد اللهم صل على سيد الوصين امير المؤمنين علي بن ابي طالب اللهم صل على سيد النساء العالمين فاطمه بنت رسول الله اللهم صل على الحسن بن علي مجتبى اللهم صل على الحسين بن علي شهيد كربلاء اللهم صل على علي بن الحسين زين العابدين اللهم صل على محمد بن علي باخر النبيين اللهم صل على جعفر بن محمد الصادق اللهم صل على محمد اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم اللهم صل على محمد اللهم صل على علي بن موسى الرضا اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد بن علي تقي الجواد اللهم صل على اللهم صل على علي بن محمد هاد النقي اللهم صل على محمد اللهم صل على الحسن بن علي الزكي والعسكري اللهم صل على مولانا صاحب الأسر والزمان الحجة بن الحسن القائم المهدي اللهم صل على صلوات الله وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد